नमस्ते, मेरा नाम राकेश राणा है और इस वक्त हम मौजूद हैं गाड़ाचुन के मार्कंडे स्टेडियम पर। और आज हम अपना ट्रैक शुरू कर रहे हैं गाड़ाचुन से लेकर छोई महादेव तक। ये बहुत ही अच्छा ट्रैक है। लास्ट टाइम हमने ट्रैक करा था पेड़चा से लेकर छोई महादेव तक और आज हम यहाँ से गाड़ाचुन से ट्रैक करेंगे। और यहाँ से हम डायरेक्शन को अगर देखेंगे तो बिल्कुल नॉर्थ में हम जाएँगे। यहाँ से जिस तरह आप देख सकते हैं कि हमारा मैप सेट हो चुका है। यहाँ से बिल्कुल नॉर्थ में हम जाएंगे और हम अपना ट्रैक अब शुरू करने जा रहे हैं। यहाँ से आज हम आपको ऐसी जगहें दिखाएंगे जो शायद ही आपने कभी देखी हो। अब हम छोई महादेव के पास पहुंच चुके हैं। अब इधर वाटरफॉल की तैयारी में है हम। बहुत ही डेंजर रास्ता है इधर, बहुत ही हार्ड। और ये हमारा वाटरफॉल स्टार्ट होता हुआ। कितना सुंदर वाटरफॉल है। पीछे पीछे भी बहुत डेंजर रास्ता है। बहुत फॉल की स्टार्टिंग होती हुई हेलो गाइस, आप देख सकते हैं रास्ता थोड़ा सा खतरनाक है, तो सावधानी बरतनी पड़ेगी यहाँ पर। लेकिन वाटरफॉल बहुत ही अच्छा है। अभी हम वाटरफॉल के बिल्कुल पास पहुँच चुके हैं। थोड़ी देर बाद हम आपको दिखाएंगे यहाँ का बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल। हाय गाइस, मैं राज राणा। इस टाइम हम छोई वाटरफॉल में है। आप देख सकते हैं ऊंचे ऊंचे चोटियाँ, ऊंचे ऊंचे वृक्ष। हमारे ये हिमाचल प्रदेश की अलग ही एक अनूठी पहचान है। और इसके साथ जो ये आप पहाड़ देख रहे हैं, इसके सीधी ऊपरी साइड छोई महाराज विराजमान है, जहाँ दूर दूर से लोग दर्शन करने आते हैं। और ये पार का एरिया डिस्ट्रिक्ट मंडी का पड़ता है। और जो ये हमारा जो ये एरिया ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। इस वक्त हम मौजूद है छोई महादेव के वाटरफॉल में। बहुत ही सुंदर वाटरफॉल है। आपने शायद ये ऐसा कहीं वाटरफॉल देखा होगा। मैंने भी मनाली के जोगनी वाटरफॉल के बाद ये दिशा वाटरफॉल देखा, जो इतना खूबसूरत है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरती है इस वाटरफॉल की। और बहुत ही ऊंचाई से गिर रहा है और यहाँ पे नीचे हम जा भी सकते हैं, लेकिन यहाँ रास्ता थोड़ा ख़राब है, इस वजह से हम नीचे नहीं जा पा रहे हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़े बड़े पहाड़ है, रॉक्स है। छोई महादेव वाटरफॉल गाड़ाचुन से लगभग 2 किलोमीटर दूर कुल्लू मंडी की सीमा पर स्थित है। यह एक धार्मिक स्थल है। वाटरफॉल के ठीक ऊपर छोई महादेव का मंदिर है। मंदिर में कई श्रद्धालु आते हैं। जब झरने का पानी ऊंचाई से चट्टानों से बहता हुआ नीचे आता है तो बिल्कुल दूध की तरह सफेद दिखाई देता है। यहाँ पर ऊंचे ऊंचे पहाड़ और बड़ी बड़ी चट्टानें हैं। मॉनसून में झरने का पानी बढ़ जाता है। हमारा सेकंड ट्रैक है। आज हम गाड़ाचुन से छोई महादेव के वाटरफॉल तक आए हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। आज रास्ता भी डेंजर था, फिर मौसम भी ख़राब है। बहुत ही अच्छा लग रहा है। सेकंड ट्रैक रहा। पहला ट्रैक हमारा पेड़चा से छोई महादेव। बहुत ही डंकार मिले थे हमारे को। ऐसा ही जंगली रास्ता, कई जगह गुफाएँ मिली थी। गुफाओं में जब बहुत डर लग रहा था, बहुत ही डेंजर। और रास्ता बहुत डेंजर है, पर देखने में सचमुच बहुत ही अच्छा है। हम चाहते हैं कि यहाँ पे और लोग आए और टूरिस्ट आए, यहाँ का आनंद लें।
प्रकोप देख सकते हैं। वैसे आजकल ये देखने का एक सुंदर नज़ारा है। हम आपको ले चलेंगे इसके साथ में, जो इसके साथ में ये लगती पहाड़ी, बहुत ऊंचा शिखर है, बहुत ही ऊंचा शिखर है, जिसे गगन चुंबी भी कहा जा सकता है। और यहाँ देखो, ये जो वाटरफॉल है जहाँ पे ये नीचे बजता है, वहाँ के ऊपरी साइड आप देख सकते हैं पत्थरों में अभी भी बारिश ऐसे जा रही है जैसे भाप बन के जा रही है, और पत्थरों में से भी भाप का ये शुरू हो रहा है। ऊपर से ये झरना बह रहा है। ये प्राकृतिक एक सुंदरता का नज़ारा है, जिसे हम सालों के 12 महीने में इसे देख सकते हैं। बरसात में तो